जितनी बारिश में इंडिया के कई शहरों में बाढ़ आ जाती है, उससे ज्यादा बारिश तो टोक्यो हर साल झेल लेता है, फिर भी वो डूबता क्यों नहीं। दरअसल 1991 में टोक्यो के आसपास भयंकर बाढ़ आ गई थी। इसके बाद जापान वालों ने अपना सबसे बड़ा प्रोजेक्ट शुरू किया, जिसका नाम है जीकेन, दुनिया का सबसे बड़ा फ्लड कंट्रोल सिस्टम। जब भी वहाँ हेवी रेन होती है तो पानी 5 बड़े अंडरग्राउंड शाफ्ट में चला जाता है। वहाँ से लगभग 6 किलोमीटर लंबी टनल के थ्रू एक जायंट अंडरग्राउंड टैंक में पहुँचता है, जिसकी कैपेसिटी करीब 67 करोड़ लीटर है। फिर वहाँ पावरफुल पंप्स होते हैं, जिससे पानी को नदियों तक पहुँचा दिया जाता है। इसीलिए वहाँ बारिश इतनी होने के बावजूद भी टोक्यो पूरा सेफ रहता है। क्या ऐसा सिस्टम इंडिया में भी बनाना चाहिए? कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।